सब्सक्राइब कीजिए टेक स्काई चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को लेटेस्ट टेक से जुड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल टेक स्काई पे। और दोस्तों आज मैं आपसे इस वीडियो में बात करने वाला हूं सैमसंग के M30s के बारे में। फ्रेंड्स, इस फ़ोन को मैं यूज़ कर रहा हूं लगभग 10 से 15 दिन हो रहा है मुझे इस फ़ोन को यूज़ करते हुए। फ्रेंड्स, इस फ़ोन की जो रेटिंग्स आप नेट पे देख लोगे, काफ़ी ज़्यादा फ़ोन को हाइप दिया गया। इस फ़ोन को मॉन्स्टर नाम भी दिया गया, हैशटैग गो मॉन्स्टर सैमसंग ने इसको नाम दिया, क्योंकि फ्रेंड्स इस फ़ोन के अंदर ओवरऑल हमें प्राइस के हिसाब से सभी कुछ मिल जाता है। इस फ़ोन के अंदर हमें मिलती है 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी फास्ट चार्जिंग के साथ में, फुल HD प्लस सुपर एमोलेड डिस्प्ले, Exynos 9611 का प्रोसेसर। मतलब सभी कुछ इस फ़ोन के अंदर सैमसंग ने इस बार कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, सभी कुछ इस फ़ोन के अंदर दिया है। लेकिन फ्रेंड्स, वो कहते हैं ना कि हर फ़ोन परफेक्ट नहीं होता है, तो वही हाल हुआ इस सैमसंग गैलेक्सी M30s के साथ में। फ्रेंड्स, सब कुछ इस फ़ोन के अंदर अच्छा है। इस फ़ोन की बैटरी बैकअप मुझे मिल रहा है, करीबन मैंने इसको फुल डे यूज़ किया, तो फुल डे यूज़ करने पे भी फ़ोन की बैटरी ख़त्म नहीं हुई। इस फ़ोन को मैंने ऐसे कॉलिंग पे हल्का फुल्का नेट वगैरह चला करके अगर जब चेक किया तो फ़ोन की बैटरी ने पूरा 3 दिन से ज़्यादा बैकअप दिया मुझे। तो फ़ोन की बैटरी से मैं काफ़ी खुश हूँ। फ्रेंड्स, फ़ोन की बैटरी लगभग चार्ज होने में टाइम लेती है 2 घंटे 30 मिनट, 50 मिनट, 3 घंटा ऐसे ही टाइम लेती है, क्योंकि बड़ी बैटरी है। फ्रेंड्स, बाकी डिस्प्ले से मुझे कोई शिकायत नहीं है। अब बारी आती है कि इस फ़ोन के अंदर मुझे इश्यूज़ क्या फेस करने को मिल रहे हैं। फ्रेंड्स, मैंने नेट पे कई सारी वीडियोस देखी जिनके अंदर मुझे पता चला कि इस फ़ोन का जो ये बैक पैनल है इससे क्रैकिंग साउंड आता है। फ्रेंड्स, तो मैंने चेक किया कि देखे कहीं मेरे फ़ोन में भी तो ये इश्यूज़ नहीं है। तो फ्रेंड्स, रियल में ऐसा है कि इस फ़ोन से क्रैकिंग साउंड बैक साइड से आता है। इसको जैसे ही ग्रिपिंग साइड में हम पकड़ते हैं तो एक चट टक करके आवाज़ एक आती है। चलिए मैं आपको कोशिश करता हूँ माइक्रोफोन में सुनाने की, आवाज़ आपको आ रही है कि नहीं आ रही है, आप सुनिएगा। इस साइड देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कोई भी बटन नहीं है और आवाज़ आपको साफ सुनाई दे रही होगी। मैं कोई वॉल्यूम बटन को प्रेस नहीं कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, कुछ ऐसा इशू आ रहा है मुझे भी इस फ़ोन के साथ में। फ्रेंड्स, ऐसा क्यों है? फ्रेंड देखिए, सैमसंग ने किया क्या है, इसके अंदर डाली है एक 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी और फ़ोन का वेट है मुश्किल से 188 ग्राम्स का। फ़ोन काफ़ी हैवी नहीं लग रहा है, बिल्कुल भी हैवी मुझे फ़ोन नहीं लग रहा है। तो सैमसंग ने किया क्या है, इस फ़ोन का जो बैक पैनल है वो काफ़ी हल्का बनाया है, मतलब इसकी मैन्युफैक्चरिंग ढंग से नहीं हो पाई है, जिसकी वजह से हमें जैसे ही फ़ोन को मैं हाथ में इस साइड से ऐसे हिट एंड फील करता हूँ तो मुझे एक यहाँ से क्रैकिंग साउंड, मतलब ऐसा लगता है ये पैनल दब सा रहा है। तो ये इश्यूज़ आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप M30s को परचेज करते हो तो आपको बिल्ड क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है, क्योंकि इसका बैक पैनल इतना खास अच्छा नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स, मेरे फ्रेंड ने इस फ़ोन को मंगाया, उसका शायद वाइट कलर में था, और मेरे एक और फ्रेंड ने M30s मंगाया था, उसका था ओपेल ब्लैक, इसका जो ब्लैक कलर था। फ्रेंड्स, उन दोनों की अनबॉक्सिंग मैंने ही की थी, मतलब वीडियो नहीं डाला था उसको, उसकी अनबॉक्सिंग की थी, तो उनके अंदर कोई ऐसा इशूज़ नहीं थे। बाकी मैंने जब नेट पर वीडियोज़ देखी थे तो काफ़ी बड़े बड़े यूट्यूब चैनल्स थे, तो उन्होंने वाइट कलर का ही मंगवाया था फ़ोन, उनके अंदर ये इशू क्रैकिंग का आ रहा था। और भी मैंने कई सारी वीडियोस देखे तो उन सभी फोन्स के अंदर M30s के ये क्रैकिंग साउंड आ रहा है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बात बताता हूँ, ये फ़ोन मैंने जो है मंगवाया था करीबन 9 अक्टूबर को। वो पहला वाला जो अनबॉक्सिंग किया था वो मेरा दूसरा फ़ोन था, मैंने अपने लिए पर्सनली ये वाला फ़ोन मंगवाया था। तो इसमें पहला वाला जो प्रोडक्ट आया था उसके अंदर भी दिक्कत थी, तो मैंने इसको रिप्लेसमेंट के लिए डाला था फ़ोन को। तो 13 अक्टूबर को टेक्नीशियन विजिट किया था मेरे घर पे, उसने फ़ोन को चेक किया था तो बताया था कि फिजिकली डैमेज है, आपको रिप्लेस करके नया प्रोडक्ट दे दिया जाएगा। तो फ्रेंड, इसके बाद में मेरा प्रोडक्ट रिप्लेसमेंट के लिए चला गया। 15 अक्टूबर को हैंड टू हैंड रिप्लेसमेंट मुझे मिल गया, मुझे नया फ़ोन ये वाला मिल गया था। बट फ्रेंड, इसके अंदर भी मुझे वही सेम इश्यूज़ देखने को मिले। मैंने सोचा शायद वो जो पहला वाला प्रोडक्ट आया था उसमें कुछ मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होगा, इस वजह से मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाया था। लेकिन जब उस फ़ोन के अंदर मुझे ऐसा इशू देखने को मिला तो मैंने फिर यूट्यूब पे वीडियोस देखी, तो कई सारे बड़े चैनल्स हैं, जैसे मैं नाम लेना चाहूँगा गिज़्मो ज्ञान, एक बड़ा यूट्यूब चैनल, 7 लाख सब्सक्राइबर उनके हैं। आप उनके वीडियोस में भी M30s के उन्होंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाए, उनके भी चैनल पे आप देख लेना। उन्होंने भी इस फ़ोन में जो ये क्रैकिंग साउंड आता है उसके बारे में इन्होंने बताया है कि फ़ोन के यहाँ बैक पैनल, ये जो आपको दिख रहा है, यहाँ से भी क्रैकिंग साउंड आता है, तक यहाँ से टक टक करके यहाँ से भी आवाज़ आती है। और टेक फॉर मॉब चैनल है, उनके वीडियो पे मैंने कमेंट करके पूछा था कि सर क्या आपके फ़ोन में भी क्रैकिंग साउंड आ रहा है, तो उन्होंने भी बोला कि हाँ, इस फ़ोन के अंदर क्रैकिंग साउंड आ रहा है। तो फ्रेंड, लगभग फर्स्ट सेल के अंदर जितने भी फ़ोन सेल हुए हैं, आई थिंक उनके अंदर ये प्रॉब्लम है। इसके लिए मैंने कंसल्ट किया सर्विस सेंटर से, सैमसंग केयर में, वहाँ मैंने बात की
तो उन लोगों का कहना है सर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम हमारे फ़ोन्स के अंदर नहीं है, मे भी हो सकता है कि आपके प्रोडक्ट में डिफेक्ट हो, मतलब कंपनी इसको सही से रिकॉग्नाइज नहीं कर रही कि ये प्रॉब्लम उनके फ़ोन में आ रहा है। तो फ्रेंड्स मैं आपसे कहना क्या चाहूँगा कि आप इसको फ़ोन को जब भी लीजिए, तो फ्रेंड्स मैं आपसे कहना क्या चाहूँगा आप भी जब इस फ़ोन को परचेज़ कीजिएगा तो एक बैक कवर ज़रूर साथ में लगा के रखिएगा, जिससे आप इसको गिरने विरने से बचा सको, क्योंकि भाई फिर से कहना चाहूँगा बिल्ड क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। और बाकी जो फ़ोन है, मैंने फ्रेंड का मैंने बताया, तो फ्रेंड उनके फ़ोन में ऐसा दिक्कत नहीं आ रहा, हो सकता है कुछ यूनिट्स में है, ज़्यादातर यूनिट्स में मुझे ये साउंड देखने को मिल रहा है। अब अगली बड़ी प्रॉब्लम की बात करूँ तो मुझे इसकी आ रही है वो इसके फिंगरप्रिंट के साथ में आ रही है। अब फिंगरप्रिंट में क्या इशूज़ हैं फ्रेंड, देखिए अब ये फिंगरप्रिंट सेट है, अब मैं फिंगरप्रिंट यहाँ पीछे से टच करता हूँ लेकिन बड़ा स्लो रिस्पॉन्स देता है। ये फ़ोन बंद है, ये मैंने फिंगर टच किया, ये देखिए ये काफ़ी लेट रिस्पॉन्स आ रहा है। फिर से करके दिखाता हूँ, अभी खुला, फिर से बंद किया, ये देखिए फ्रेंड्स टच कर चुका हूँ, अभी खुला। ये मुझे इस फ़ोन के अंदर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत लग रही है फ्रेंड्स। बाकी फ़ोन के अंदर कोई भी कमियां नहीं है। परफॉर्मेंस के मामले में तो फ़ोन ये एक नंबर है, बैटरी के मामले में फ़ोन एक नंबर है, डिस्प्ले क्वालिटी के मामले में भी एक नंबर है। बट ये जो मुझे इश्यूज़ आ रहे हैं तो इसकी वजह से मुझे प्रॉब्लम हो रहा है। और कुछ लोगों का नेट पे मैंने वीडियोस कई सारी देखी, उन पे लोगों का कहना है इसमें नेटवर्क इश्यूज़ हैं। तो फ्रेंड्स मेरे फ़ोन में तो ऐसा कोई नेटवर्क इश्यूज़ नहीं है, जितने भी नेटवर्क आ रहे हैं काफ़ी अच्छे से फ़ोन वर्क कर रहा है। लेकिन मे भी हो सकता है कि नेटवर्क इश्यूज़ भी इस फ़ोन के अंदर, मतलब नेटवर्क इश्यूज़ भी इस फ़ोन के अंदर हो सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड कुछ लोगों ने मुझे पूछा था भैया इसका फ्रंट कैमरा कैसा है। फ्रेंड्स मैंने आपको जो पिछली वीडियो M30s की दी थी उसके अंदर मैंने फ्रंट कैमरा का कुछ सैंपल्स दिए थे। हाँ फ्रेंड्स ये बात भी है कि इसका जो फ्रंट कैमरा है इसकी जो पिक्चर क्वालिटी है वो उतनी खास नहीं लगी। फ्रंट कैमरा से पिक्चर क्लिक करते हैं तो काफ़ी वो मेहनत करते हुए दिखता है कि पिक्चर क्वालिटी अच्छी आ जाए, बट पिक्चर क्वालिटी उतनी खास मुझे नहीं लगी इस फ़ोन की। तो मैं भी हो सकता है कि सैमसंग को सॉफ्टवेयर अपडेट दे करके इसको रिजॉल्व कर दे, सॉफ्टवेयर अपडेट से प्रॉब्लम सॉल्व की जा सकती है। बाकी फ़ोन के जो बैक कैमरा वो काफ़ी अच्छा लगा मुझे, इस फ़ोन को वाइड एंगल शॉट्स वगैरह काफ़ी पसंद है मुझे इस फ़ोन में। बस फ्रेंड्स मेरा आपसे यही कहना था, इस फ़ोन के अंदर कोई भी कमियां नहीं है, बट प्रॉब्लम बस यही कि चक चक टक टक क्रैकिंग साउंड से मुझे प्रॉब्लम आ रही है बस, और ये फिंगरप्रिंट का लेट रिस्पॉन्स। तो यही सारी कमियां मुझे इस फ़ोन के अंदर लगी फ्रेंड्स। अब मैंने फिर से रिटर्न रिक्वेस्ट के लिए डाला है, जिसके लिए मुझे टेक्नीशियन विजिट करने वाला है आज से कल की डेट में। तो जैसे टेक्नीशियन विजिट करता है तो वो मुझे प्रॉपर सोल्यूशन देगा कि इस फ़ोन को रिटर्न, रिप्लेस या रिफंड क्या होगा। तो फिलहाल मैं इस फ़ोन को यूज़ किया, बाकी फ्रेंड्स मैं फ़ोन से काफ़ी खुश हूँ, ओवरऑल कोई भी दिक्कत इस फ़ोन के अंदर नहीं है। बट पता है ना, बस यही प्रॉब्लम मुझे इस फ़ोन के अंदर आ रही है। फ्रेंड्स अगर आप भी परचेज़ करने जा रहे हैं सैमसंग गैलेक्सी M30s को, तो मेरा आपसे सजेशन यही रहेगा कि अभी फ़िलहाल आप इस फ़ोन को मत खरीदिए। हो सकता है कि ये जो यूनिट्स आए हैं, ये अभी जो मैन्युफैक्चर हुए हैं, जो भी यूनिट्स फिलहाल में उनमें प्रॉब्लम होगा। तो फ्रेंड्स आप थोड़ा रुक करके परचेज़ कर सकते हो इस फ़ोन को। और अगर आप परचेज़ कीजिएगा तो मेरे अकॉर्डिंग फ्रेंड्स, ऐसा पक्का नहीं कि ऐसा हो सकता है, मेरे अकॉर्डिंग अभी ये ब्लू कलर में फ़ोन मत लीजिएगा, ब्लैक कलर में या वाइट कलर में चूज़ कीजिएगा। उसमें करीबन 100 में अगर मैं बात करूँ तो 20% ही ऐसे यूनिट्स हैं जिसमें क्रैकिंग साउंड होगा, बाकी 80% में नहीं आ रहा है। और इसमें तो जो टेक्नीशियन लास्ट टाइम विजिट किया था वो बोला था सर मैंने कई सारे फ़ोन चेक किए, उनमें ये इश्यूज़ आ रहे हैं, ये क्रैकिंग साउंड आ रहा है। तो फ्रेंड्स मैं यही कहना चाहूँगा, अगर आप इस फ़ोन को परचेज़ करते हो तो वाइट एंड ब्लैक कलर में परचेज़ कीजिएगा, तो शायद हो सकता है आपको इश्यूज़ ना मिले ये। तो फ्रेंड्स यही बताना था मुझे आपको इस वीडियो के अंदर, इस मॉन्स्टर की सच्चाई। फ्रेंड्स फ़ोन काफ़ी बेस्ट है, मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ फ़ोन की, फ़ोन तो मुझे काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप के साथ में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस भी प्रोवाइड कर रहा है, बट कुछ इश्यूज़ हैं जो कि मुझे फेस करने पड़ रहे हैं। फॉर स्पेशली मुझे फिर से बता दे रहा हूँ, ये मुझे क्रैकिंग साउंड इसका बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा कि हाथ में होल्ड करो फ़ोन को तो ऐसा लगता है कि साइड से ना टूट गया, कहीं से ढंग से चिपका ही नहीं है, ऐसा फील होता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि रोजाना आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर के आता रहूँगा। तो फ्रेंड्स देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।